अरे बच्चों, कभी हिचकी ऐसे आती है कि रुकने का नाम ही नहीं लेती। हुक हुक क्यों आती है? बच्चों, हिचकी कोई बीमारी नहीं, ये जिस्म का एक सरप्राइज सिस्टम है। जब हम जल्दी जल्दी खाते हैं या ज़्यादा हंसते हैं तो सांस का निज़ाम थोड़ा कंफ्यूज हो जाता है। तो क्या करें? तब जिस्म कहता है रुको, आराम से सांस लो, थोड़ा पानी पियो, गहरी सांस लो और आराम करो। ताज़ा पानी पीने से और ऊंची सांस लेने से हमारी हिचकी ठीक हो सकती है। तो याद रखो बच्चों, हिचकी डरने की बात नहीं, बस जिस्म का एक नन्हा सा सरप्राइज है। मैं हूं तुम्हारा दोस्त गोलू टीचर और मिलेंगे अगली एपिसोड में। शुक्रिया। सब्सक्राइब बटन दबाओ। जो सब्सक्राइब नहीं करेगा ना, उसकी आइसक्रीम पिघल जाएगा। देखना मत भूलना है। सब्सक्राइब कर लो अभी।